क्या कर रहे हो बाबू? कपड़े देख, उसमें नहीं डालना है, सारे कपड़े तुम ही धुलोगे आज तो। मत कर, मानता नहीं है कतई। नहीं डालना है। इस काम बड़े हो जाओगे ना तब नहीं करोगे। तुम्हारी तरह थोड़ी ना चिढ़ेगा, तुमसे नहीं होता तो तुम चिढ़ते हो। उसने दूसरा डाल दिया। लो, काय मस्ती कर रहा है? नाही तर वाटतं तुम्हाला